नमस्कार दोस्तों, मैंने आज परचेज़ किया है बोल्ट्स का ईयरफ़ोन जो ब्लूटूथ ईयरफ़ोन है। तो आइए अनबॉक्सिंग करते हैं। अनबॉक्सिंग करने से पहले अभी तक यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक करना न भूलें और साथ में बेल का ऑप्शन ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे मैं कोई भी वीडियो नया बनाऊँ वो आप तक पहुंच सके। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या क्या दिया हुआ है। अनबॉक्सिंग करता हूँ। ये है कार्ड है इसका और इसे मैं ओपन करता हूँ। ये है हमारा ईयरफोन, जिसकी पैकेजिंग काफ़ी अच्छी की हुई है। आइए इसमें देखते हैं। ब्लूटूथ 4.1 दिया हुआ है चिपसेट के साथ। मैग्नेटिक लॉक है इसमें। डुअल टेक्नोलॉजी है। IPX5 HD साउंड है इसमें। सुपर एक्स्ट्रा बेस क्वालिटी है। 2 डिवाइस को एक साथ वो कर सकता है, पेयर कर सकता है। इसमें 6 घंटे का बैटरी बैकअप इसमें दे रखा है। टाई ओपन करते हैं और देखते हैं और इस बॉक्स में क्या क्या दिया हुआ है। तो ये है हमारा ईयरफोन। इसके साथ में ये इसका ईयरफोन निकालते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका यहाँ बोल्ट्स का लोगो दिया हुआ है। इसमें वॉल्यूम अप डाउन और ये पॉज के लिए है। साथ में आप कॉल को भी रिसीव कर देख सकते हैं। इसके यहाँ पे चार्ज करने के लिए दिया हुआ है। यहाँ से इसको चार्ज किया जा सकता है। इसमें देखते हैं क्या क्या दिया हुआ है। तो ये कुछ यूजर मैनुअल वारंटी कार्ड है। 1 ईयर का वारंटी है। साथ में इसमें ईयरफोन का रबड़ दिया हुआ है जो यूज़ कर ख़राब होने पे अलग चेंज कर सकते हैं, यहाँ वाला। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ऐसे ही देखते रहिए। मैं नया वीडियो लाता रहूँगा। थैंक यू। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।